लताज इंडियन कुकिंग में आपका स्वागत है। आज हम लोग शकरकंदी का हलवा, जो न्यूट्रिशियस भी है, हेल्दी भी है, जिसमें कोलेस्ट्रॉल और फैट जीरो परसेंट है, और जिसमें विटामिन बी सिक्स और मिनरल्स भी है, दो ही चीज से बना हुआ शकरकंदी और दूध, जो दोनों ही मीठे हैं, इसके लिए हमें शुगर बिल्कुल डालने की जरूरत नहीं होती है बाकी एक हलवे में हम शुगर डालते हैं पर इसमें बिल्कुल भी शुगर डालने की जरूरत नहीं है आइए देखते हैं उसको किस तरह से बनाते हैं अगर आपने मेरे चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है तो यहाँ सब्सक्राइब बटन दबाकर अभी सब्सक्राइब करें और बेल आइकॉन दबाए कृपया लाइक करें यदि आपके कोई प्रश्न है तो कमेंट में पूछिए और अपना अनुभव भी कमेंट में लिखे शक्कर को ये इस तरह से हम लोग छील के निकाल देंगे बाद में उसके छोटे छोटे पीस कर लेंगे शकरकंदी को इस तरह पीसेस करके अच्छे से धो लेंगे सारा पानी निकाल के हम इसे माइक्रोवेव में तीन मिनट के लिए रखेंगे तीन मिनट के बाद हम इसको चेक करते हैं अभी पूरे गले नहीं है इसको हम वापस दो मिनट के लिए और माइक्रोवेव में रखेंगे पांच मिनट के बाद ये हमारे पूरे गल चुके हैं ये इस तरह से दोस्तों गलने चाहिए इसको हम इस तरह से हम लोग पूरा जो बॉईल हो चुका है उसको अच्छे से मैश कर लेंगे माइक्रोवेव यूज नहीं करना है वो प्रेशर कुकर में भी बॉईल कर सकते हैं और इस तरह से मिक्स कर सकते हैं यह इस तरह से पेस्ट हो जाना चाहिए सबसे पहले हम ये बॉटम का जो पैन है वह लेंगे उसमें हम अभी ये पेस्ट है हम गरम घी में डालेंगे अभी हम इसको दूध में पकाएंगे ये मैंने 100 ग्राम दूध लिया था इसमें अच्छे से पकने देंगे ये तीन मिनट में हमारा दूध सारा एबसॉर्ब हो चुका है अब हम इसमें केसर डालेंगे और इलायची पाउडर डालेंगे और मिक्स करेंगे तो ये अब हमारा हलवा रेडी है इसको हम चख लेंगे अगर ज़रूरत हो तो शुगर डाल सकते हैं बिल्कुल परफेक्ट है अब हम गैस बंद कर देंगे दोस्तों ये हमारा शकरकंदी का हलवा रेडी है उसको मैंने बादाम और पिस्ता से गार्निश किया है तो आप भी यह हलवा बनाइए अपने दोस्तों को और प्रियजनों को खिलाइए और आपका एक्सपीरियंस मेरे साथ शेयर कीजिए थैंक यू